हेलो एवरीवन। जैसा कि आपको मालूम है कि अयोध्या में श्री राम का भव्य मंदिर बन रहा है, जिसकी प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी 2024 को संपन्न हुई। और आपको मालूम है कि ये जो पूरा मंदिर है 2025 तक बन करके तैयार हो जाएगा। और दोस्तों, बताया जा रहा है कि ये जो मंदिर बनाया गया है पूरी तरीके से बाढ़ और भूकंप प्रतिरोधी बनाया गया है, यानी कि फ्लड एंड अर्थक्वेक रेजिस्टेंट जो है इसको बनाया गया है। तो दोस्तों, ये किस तरीके से बाढ़ और भूकंप प्रतिरोधी है और इसको बनाने के लिए क्या क्या मटेरियल्स का इस्तेमाल किया गया है, इसकी लाइफ कितनी है और इसको बनाने में क्या क्या चैलेंजेस आए, तो बहुत कुछ है जानने के लिए इस वीडियो में। तो बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पे जो है न्यूज देख पा रहे होगे कि जो राम टेम्पल है वो पूरी तरीके से फ्लड और अर्थक्वेक रेजिस्टेंट जो है इसको बनाया गया है, ऐसा आर्किटेक्ट ने जो है बताया है। और दोस्तों, 1200 करोड़ रुपए की लागत से बना यह राम मंदिर, जिसको 22 जनवरी 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है इनॉग्रेट किया गया। और दोस्तों, बताया जा रहा है कि ये जो मंदिर है वो पूरी तरीके से फ्लड और अर्थक्वेक रेजिस्टेंट बनाया गया है। अगर यहाँ पे सीवियर फ्लड या सीवियर अर्थक्वेक आता है, जो कि खास करके पूरे रीजन में हिमालयन रीजन से जो है अर्थक्वेक या फ्लड वगैरह आते हैं, तो उससे जो है ये मंदिर पूरी तरीके से सुरक्षित है। और दोस्तों, चंद्रकांत सोमपुरा की बात करें या आशीष सोमपुरा की बात करें, डिजाइन जिन्होंने किया है, अगर इनकी बात करें तो जो कि चंद्रकांत सोमपुरा जिनकी एज 81 साल है और आशीष सोमपुरा जो इनके बेटे हैं जिनकी एज 51 साल है, जिन्होंने टेम्पल कॉम्प्लेक्स को डिजाइन किया है, ये बताते हैं कि ये जो मंदिर है इसकी जो लाइफ है 25 साल तक जो है इस पूरे मंदिर की जो है लाइफ है। मतलब एटलीस्ट 2500 साल तक ये मंदिर जो है चलेगा, उसके बाद भी चल सकता है, लेकिन इन्होंने जो बताया कि एटलीस्ट 2500 सालों तक इस मंदिर टेम्पल कॉम्प्लेक्स को कुछ भी नहीं होने वाला है। और दोस्तों, श्री निपेंद्र मिश्रा जो कि हेड है टेम्पल कंस्ट्रक्शन कमेटी के, इन्होंने एक इंटरव्यू में ये बताया कि इस पूरे जो टेम्पल को बनाने में इन्होंने जो है साइंस और जो एंशियंट इंडियन आर्किटेक्चरल है उसका जो है इस्तेमाल किया है। और दोस्तों, 161 फीट ऊंची ये जो मास्टरपीस बनाई गई है, ये दोस्तों सिर्फ डिवोटीज जो श्रद्धालु हैं सिर्फ उनके लिए ये जो इम्पोर्टेंस नहीं रखती, बल्कि इसको इस तरीके से बनाया गया है कि ये पूरा जो मंदिर है वो काफी सालों तक जो है ये पूरा मंदिर जिसको जो है चले। और दोस्तों, मिश्रा जी ने ये भी बताया कि इस पूरे मंदिर को बनाने में किसी भी प्रकार का आयरन या स्टील का इस्तेमाल नहीं किया गया है, क्योंकि अगर आयरन और स्टील की बात करें तो इनकी जो सेल्फ लाइफ होती है दोस्तों 80 से 90 साल तक होती है। और दोस्तों, डॉक्टर प्रदीप कुमार रमन चल्ला की बात करें जो कि डायरेक्टर है सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट रुड़की के, जो कि इन्वॉल्व थे इस पूरे मंदिर के कंस्ट्रक्शन में, इन्होंने ये बताया कि इनकी पूरे टीम ने जो है ऐसे इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया, खास करके जो ग्रेनाइट का इस्तेमाल किया, सैंडस्टोन का इस्तेमाल किया, मार्बल्स का इस्तेमाल किया, हाई क्वालिटी के जो है मार्बल्स, ग्रेनाइट, सैंडस्टोन का इस्तेमाल किया, जिनकी जो लाइफ है बहुत ज्यादा होती है। तो इसलिए किसी भी तरह के आयरन स्टील का इस्तेमाल न करके ग्रेनाइट, सैंडस्टोन और हाई क्वालिटी के जो मार्बल्स वगैरह हैं उनका इस्तेमाल किया गया इस पूरे स्ट्रक्चर को बनाने के लिए। और दोस्तों, इस स्ट्रक्चर में किसी भी प्रकार के सीमेंट या लाइम मोटर का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इस पूरे स्ट्रक्चर के ज्वाइंट में, मतलब जहां पे ज्वाइंट्स होता है वहां पे जो है लॉक एंड की मैकेनिज्म का इस्तेमाल किया गया है, जहां पे ग्रुप्स और रिज का इस्तेमाल किया गया है इस पूरा जो स्ट्रक्चर है उसको जो है ज्वाइन करने में। ऐसा दोस्तों रमन चरला के द्वारा जो है बताया गया है, जो कि डायरेक्टर है सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट रुड़की के। तो दोस्तों, जब इस ग्राउंड का जो है एनालिसिस किया जा रहा था, यहाँ का जो जियोग्राफिकल जो एरिया है इसका जब एनालिसिस किया जा रहा तो पाया गया कि जिस स्पॉट पे मंदिर का कंस्ट्रक्शन होना है उस जगह से कभी जो है एक समय पे सरयू जो रिवर है वो जो है बहा करती थी, लेकिन बाद में इस नदी ने अपना जो है कोर्स चेंज कर लिया है। लेकिन अभी के लिए चूंकि कभी यहाँ से जो है नदी बहा करती थी, सॉइल में मॉइस्चनेस देखी गई और इस तरीके से जो पूरा मतलब इस कंस्ट्रक्शन को बनाने में एक बड़ा जो है चैलेंज का जो है सामना करना पड़ा, क्योंकि मॉइस्चनेस अगर सॉइल में रहेगी तो ये पूरा जो स्ट्रक्चर है वो क्या हो जाएगा, अनस्टेबल हो जाएगा। तो ये जो सॉइल में जो मॉइस्चनेस वहां पे पाई गई, ये जो है बहुत ज्यादा जो है चैलेंजेस को जो है बढ़ा दिया इसने। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होगे कि ये जो एरिया है ये है श्री राम जन्मभूमि मंदिर का एरिया, और इसी के जस्ट बगल से आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो है एक नदी बह रही है, जो कि आपको यहाँ पे जो है घाघरा रिवर लिखा हुआ दिख रहा होगा।
हालांकि ये घाघरा रिवर या सरयू रिवर बोलिए एक ही होता है, ठीक है। तो इसमें आप कंफ्यूज नहीं हुई कि घाघरा रिवर लिखा हुआ है, घाघरा रिवर या सरयू रिवर जो है इसको बोला जाता है, जो कि जो मंदिर बनाया गया उसी के पास से ये जो नदी है ये जो है दोस्तों बहती है। और आप यहाँ पे देख पा रहे होगे इसका जो पूरा जो 2D स्ट्रक्चर है जिसको आप देख पा रहे होगे, तो ये है हमारा जो है नदी, जो कि सरयू बोलो या घाघरा रिवर बोलो, और इसी के पास में जो है ये पूरा मंदिर वाला जो एरिया है जहाँ पे राम मंदिर को दोस्तों बनाया जा रहा है। तो दोस्तों आप ये बोलोगे कि यहाँ पे जो है कंक्रीट को क्यों नहीं डाल दिया जाता, तो दोस्तों अगर यहाँ पे सिंपली सिर्फ कंक्रीट को जो है अगर डाला जाता तो अपने आप में ये भी एक प्रॉब्लम है। तो दोस्तों जब इस स्ट्रक्चर के फाउंडेशन में कंक्रीट को डाला जाता तो क्या होता कि अचानक से इसकी जो हीट है वो बहुत ज्यादा कभी हाई हो जाती, बहुत ज्यादा कभी लो हो जाती, और इस तरीके से इसकी जो स्टेबिलिटी है उसमें और ज्यादा जो है खतरा बढ़ जाता। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम से ओवरकम करने के लिए सबसे पहले इसका जो स्ट्रक्चरल वीकनेस है इसका जो है पूरी तरीके से एनालिसिस किया गया, और इसको जो है अर्थक्वेक प्रूफ जो है बनाने के लिए और इसकी जो लाइफ है वो 25 सालों तक जो है रखने के लिए यहाँ का जो सॉइल है, सॉइल को जो है 15 मीटर तक, यहाँ की जो मिट्टी है उसको जो है पूरी तरीके से खुदाई की गई 15 मीटर, मतलब जिस पूरे एरिया में जो मंदिर बनाया जाना था उसको जो है 15 मीटर तक खुदाई की गई यहाँ की सॉइल की, मतलब खुदाई करके वहां की जो मिट्टी है जिसमें मॉइस्टनेस था उस पूरी मिट्टी को बाहर निकाला गया, और इसके बाद में यहाँ पे इंजीनियर्ड सॉइल को जो है इस पूरे स्थान पे डाला गया। मतलब वहां की जो मिट्टी थी पहले उसको 15 मीटर तक खुदाई करके निकाल दिया गया क्योंकि उसमें मॉइस्टनेस था, और बाद में इंजीनियर्ड सॉइल क्या होता है दोस्तों, जो इंजीनियर लोग होते हैं उस सॉइल बनाते हैं, मतलब सॉइल में आपको मालूम है अलग अलग इंग्रेडिएंट्स होते हैं, तो अपने हिसाब से जो है इंजीनियर्ड जो सॉइल है उसको इस पूरी एरिया में 12 से जो है 14 मीटर तक जो है इंजीनियर्ड सॉइल डालते हैं। मतलब टोटल खुदाई किया था 15 मीटर तक गहराई तक, और उसमें 12 से 14 मीटर तक जो है इंजीनियर्ड जो सॉइल है उसको वहां पे डाला जाता है, और किसी भी तरह के स्टील वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया जाता। और ये जो पूरा इंजीनियर्ड सॉइल डाला जाता है दोस्तों ये 47 लेयर्स में जो है डाला जाता है, मतलब हर लेयर में अलग अलग जो रेशियो है, मतलब जो सॉइल में जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं अलग अलग रेशियो में डाला गया, और अलग अलग तरह के जो इंजीनियर सॉइल है बना करके उसमें डाला गया, और बाद में उसको कंपैक्ट किया गया एकदम रॉक की तरह, मतलब पूरी तरीके से ये पत्थर की तरह पूरा बन जाए उसको कंपैक्ट किया गया। ऐसे जो है रमन चरला जो कि डायरेक्टर है सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट रुड़की के, ऐसा इन्होंने बताया। इसके बाद में दोस्तों 1.5 मीटर तक दोस्तों इसमें जो है M35 ग्रेड मेटल फ्री कंक्रीट राफ्ट को डाला गया, और प्लिंच किया गया 6.3 मीटर तक ग्रेनाइट स्टोन को, जिससे कि फोर्टिफाई किया जा सके इस पूरी बिल्डिंग स्ट्रक्चर को। और इसके बाद में दोस्तों इस पूरे स्ट्रक्चर की जब फाइलिंग की जाती थी तो ये रात के समय ही की जाती थी, क्योंकि रात के समय जो सराउंडिंग टेम्परेचर है उससे जो है बचा जा सकता था, तो जिससे जो टेम्परेचर है बहुत ज्यादा डिफरेंस ना आ पाए, इस वजह से रात के समय में ही यहाँ पे फाइलिंग की जाती थी। और दोस्तों यहाँ पे टेम्परेचर मॉनिटरिंग सेंसर्स जो है बैठाए गए थे, जिससे कि जो अमाउंट ऑफ हीट है उस पर जो है हमेशा नजर रखी जा सके। हिस्टोरिकल जो भी अर्थक्वेक वगैरह इस पूरे रीजन में अभी तक आए हैं उसका पूरा डिटेल एनालिसिस किया गया। और दोस्तों ये पूरा जो एनालिसिस है ये अयोध्या से लेकर के नेपाल तक में के बीच में पूरा जो इसका एनालिसिस किया गया, और इस तरीके से जो यूनिक फाउंडेशन है इस पूरे मंदिर का वो बन पाए, और अर्थक्वेक और फ्लड रेजिस्टेंट जो है इसको किया जा सके, तो इसलिए इसका जो है पूरा डिटेल एनालिसिस किया गया। तो दोस्तों आपको बता दें कि ये जो मंदिर है ये दुनिया में पहला ऐसा मंदिर है जिसको 3D स्ट्रक्चर एनालिसिस से जो है इसको गुजरना पड़ा, मतलब बनने से पहले इसका जो पूरा 3D स्ट्रक्चर एनालिसिस किया गया, जिससे कि किसी भी तरह के आगे जो कैलेमिटी से जो है पूरी तरीके से बचा जा सके। और दोस्तों अगर इस पूरे एरिया में जो हमारा टेम्पल कॉम्प्लेक्स जो टेम्पल वाला पूरा एरिया है मंदिर वाला, इसमें अगर 8 पॉइंट का जो है रिक्टर स्केल पे 8 पॉइंट का अगर अर्थक्वेक वगैरह आता है तो इस पूरे स्ट्रक्चर का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेगा। तो इस तरीके से जो है बनाया गया, जो कि अभी तक कभी आया ही नहीं है, मतलब इतना बड़ा अर्थक्वेक इस रीजन में अभी तक कभी भी नहीं आया है।
और दोस्तों ये पूरा जो मंदिर है वो 20 फीट जो है ऊंचाई पे बनाया गया है, हाईएस्ट फ्लड लेवल। मतलब अभी तक जो भी वहां पे फ्लड वगैरह आया है उससे जो है 20 फीट जो है ऊंचाई पे पूरे मंदिर कॉम्प्लेक्स को बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें कि ये जो आर्किटेक्चर डिजाइन किया गया है ये नागर शैली में जो है डिजाइन किया गया है। चाहे नागर शैली बोल लो, चाहे नॉर्दर्न जो इंडियन टेम्पल हैं उनकी डिजाइनिंग के हिसाब से, मतलब जो नॉर्दर्न इंडियन टेम्पल हैं उस हिसाब से जो है इसको डिजाइन किया गया है। आपको मालूम है कि चंद्रकांत सोमपुरा जो है जिन्होंने इस पूरे आर्किटेक्ट का जो है डिजाइन किया हुआ है, जिनका जो है फैमिली ट्रेडिशन है और इनकी 15 जनरेशन से इनकी जो पीढ़ियां है टेम्पल डिजाइन का ही काम जो है करते हैं। और दोस्तों इनकी फैमिली ने अभी तक 100 टेम्पल्स की जो है डिजाइन अभी तक किया हुआ है। तो दोस्तों अगर टोटल टेम्पल एरिया की बात करें दोस्तों तो 2.7 एकड़ जो है टोटल टेम्पल एरिया है। और बिल्डअप एरिया की बात करें दोस्तों तो 57,000 स्क्वायर फीट जो है पूरा बिल्डअप एरिया है। और इस ये जो पूरा स्ट्रक्चर है जो मंदिर का, ये 3 फ्लोर का जो है पूरा स्ट्रक्चर जो है होगा। और दोस्तों टेम्पल का वह पार्ट जो कि विजिटर्स जो भी वहां पे श्रद्धालु जाएंगे उनको जो पार्ट दिखेगा दोस्तों, ये पूरा पार्ट जो है पिंक सैंडस्टोन का बनाया गया है, जिसको बंसी पहरपुर भी जो है बोला जाता है, जो कि भरतपुर राजस्थान के जो माइंस है वहां से जो है इसको लाया गया है। और दोस्तों अगर सेंटम सेंटोरम की बात करें यानी गर्भगृह की बात करें तो ये जो है डेकोरेट किया गया है मकराना मार्बल्स का, जो कि राजस्थान की जो माइंस है वहां से जो है लाया गया है। दोस्तों अगर ताजमहल की बात करें तो ताजमहल को बनाने में भी मकराना माइंस का इस्तेमाल किया गया है। तो दोस्तों अगर इसके यूनिक फीचर की बात करें तो जो मूर्ति है, मूर्ति के ऊपर मतलब जो हमारा टेम्पल की जो छत है उस पे जो है लेंसेस लगाए गए हैं, जो कि रामनवमी के दिन जब सूर्य की किरणें उस लेंस से होकर के गुजरेंगी तो रामलला के जो माथे पे एक तिलक बनाएंगे। तो दोस्तों अगर फाइनल कंक्लूजन की बात करें तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि ये मंदिर जिस तरीके से बनाया गया है ये हजारों सालों तक इस मंदिर को कुछ भी नहीं होने वाला है। और दोस्तों रमन चल्ला जो कि सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर है, जो कि इन्वॉल्व थे इस पूरे मंदिर के कंस्ट्रक्शन में, इन्होंने ये बताया कि इनके लिए पूरा मोस्ट एंजॉयबल और एक्सपीरियंस रहा और ग्रेट लर्निंग एक्सपीरियंस रहा। और इन्होंने ये बताया किस तरह के चैलेंजेस पूरे लाइफ में कभी काल ही जो है देखने को मिलते हैं और बहुत खास लोग होते हैं जिनको इस तरह के चैलेंजेस जो है मिलते हैं कभी एक्सपीरियंस करने के लिए। तो दोस्तों ये रही हमारी वीडियो। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।